Jai Hind Defense aspirants, welcome back to my channel SSP Success. For any query regarding SSP and AFSP, please join our Telegram channel SSP Success, whose link is given in the description box. And for more updates regarding SSP and AFSP, do subscribe our YouTube channel SSP Success. So today we are going to cover an important topic which was in news, and that is missile misfire, and it is very important for your SSP point of view. So now let's get started with our topic. See why it is in news. Basically हुआ क्या है, इंडिया ने ये एक्नॉलेज किया कि उनसे एक टेक्निकल माल फंक्शन हो गया और उस टेक्निकल माल फंक्शन की वजह से एक एक्सीडेंटल फायरिंग हुई है मिसाइल की, जो कि लैंड की गई है कहाँ पे, पाकिस्तान के टेरिटरी के अंदर, वो भी 124 किलोमीटर इनसाइड। ये स्पेकुलेशन लगाई गई कि ये एक वन ऑफ द टेस्ट था जो कि इंडिया का वन ऑफ इंडियाज टॉप मिसाइल के द्वारा परफॉर्म किया गया था, दैट इज़ ब्रह्मोस, और जो कि जॉइंटली डेवलप्ड है रशिया के साथ। सो क्या प्रोविजंस है टेस्टिंग मिसाइल की, वो भी बात कर लेते हैं। देखो, अंडर द प्री नोटिफिकेशन मींस एक नोटिफिकेशन देनी पड़ती है फ्लाइट टेस्टिंग ऑफ बैलिस्टिक मिसाइल एग्रीमेंट जो साइन हुआ था 2005 में। उसके हिसाब से कि हर एक कंट्री को जो है वो एडवांस में एक नोटिफिकेशन देनी पड़ती है अपनी नेबरिंग कंट्री को ऑन फ्लाइट टेस्ट, जो कि लैंड या सी पे लॉन्च की जाएगी, जो कि सरफेस टू सरफेस बैलिस्टिक मिसाइल होगी। टेस्ट से पहले कंट्री को एक इशू करना होता है नोटिस टू एयर मिशन, या फिर कहें नेविगेशनल वार्निंग, सो दैट एविएशन के जो पायलट्स हैं और सी फेयर्स हैं वो अलर्ट हो जाए। अदर देन दैट ये जो टेस्टिंग कंट्री है उनको ये इंश्योर करना होता है कि जो लॉन्च साइट है दैट शुड बी विद इन 40 किलोमीटर्स, और जो प्लांट इम्पैक्ट एरिया होगा वो 75 किलोमीटर से ज़्यादा नहीं होगा। ओके, और या फिर चाहे वो इंटरनेशनल बाउंड्री हो या फिर लाइन ऑफ कंट्रोल हो, ये जो प्लान ट्रेजेक्ट्री है वो इंटरनेशनल बाउंड्री को क्रॉस ना करे और लाइन ऑफ कंट्रोल को ना क्रॉस करे, और ये एक हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस को मेंटेन करके रखे, जो कि हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस कितना है, 40 किलोमीटर का। अदर देन दैट ये जो प्लान ट्रेजेक्टरी है, ये जो किसको नोटिफाई किया जाता है, जो टेस्टिंग कंट्री है, जैसे इंडिया ने टेस्ट किया था, सो उसको जो है नोटिफाई करना होता है अपनी नेबरिंग कंट्री को, और वो जो है 3 दिन एडवांस, मतलब 3 दिन पहले ही करना होता है, या फिर कहें कि उससे मतलब 3 दिन पहले उससे ज़्यादा दिन नहीं लिए जाते, बिकॉज इससे क्या होता है कि ये न्यूज़ जो है एक तरह से मीडिया वगैरह में भी फैल जाती है। और ये नोटिफिकेशन किसके थ्रू कन्वे की जाती है, दैट इज़ कन्वेड विया फॉरेन ऑफिसेज एंड हाई कमिश्नर्स। ये नोटिस टू एयर मिशन क्या है? बेसिकली नोटिस टू एयर मिशन एक नोटिस होता है जिसमें इंफॉर्मेशन होती है किसके रिगार्डिंग, जो इसेंशियल होती है पर्सनल के कंसर्न, मींस जो फ्लाइट ऑपरेशन होने वाला है उसके रिगार्डिंग। बट इसको कुछ ज़्यादा ही एडवांस में नहीं हमें बताना होता, बिकॉज ये जो है पब्लिसाइज भी हो सकती है। नेविगेशनल वार्निंग सर्विस क्या होता है? देखो, जो वर्ल्ड वाइड नेविगेशनल वार्निंग सर्विस है जिसको इस्टेब्लिश किया गया था 1977 में, किसके लिए? एक तरह की इंफॉर्मेशन को प्रोमोलगेट करने के लिए, सो दैट जो है वर्ल्ड वाइड हेजार्ड ना हो सके नेविगेशन में फॉर इंटरनेशनल शिपिंग। ये जो नेविगेशनल वार्निंग है ये एक तरह की इंफॉर्मेशन को प्रोवाइड करती है जो भी इंपॉर्टेंट इंसिडेंट जो है कॉन्स्टिट्यूट कर सकते हैं डेंजर, किसको? नेविगेशन को। काफ़ी सारी नेविगेशनल वार्निंग जो है वो टेम्परेरी इन नेचर होती है, बट वो जो है सेवरल वीक्स तक रहती है, और जिसकी वजह से जो है नोटिस दिया जाता है किनको? मरीनर्स को। अब ब्रह्मोस मिसाइल के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। देखो, ब्रह्मोस एक जॉइंट वेंचर है डिफेंस रिसर्च एंड डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इंडिया का एंड एनपीओएम ऑफ रशिया का। ब्रह्मोस का नाम जो है 2 रिवर्स के ऊपर है, एक तो ब्रह्मपुत्रा, दूसरा मॉस्कवा। ये 2 स्टेज मिसाइल है, जैसे पहले इसका सॉलिड प्रोपेलेंट इंजन होता है फर्स्ट स्टेज पे, और दूसरे पे लिक्विड रामजेट होता है। ये एक मल्टी प्लेटफॉर्म मिसाइल है जिसको लॉन्च किया जा सकता है लैंड, सी और मल्टी कैपेबिलिटी मिसाइल से, जिसकी पिन पॉइंट एक्यूरेसी है, और ये दिन और रात दोनों में वर्क करती है, बेशक कैसा भी वेदर कंडीशन हो। ये फायर एंड फॉरगेट्स प्रिंसिपल पे जो है इट ऑपरेटेड, और इसको कोई फर्दर गाइडेंस की रिक्वायरमेंट नहीं होती लॉन्च के बाद। ब्रह्मोस एक तरह की फास्टेस्ट क्रूज मिसाइल है जो कि करंटली ऑपरेट करती है कितने मैक नंबर पे? 2.8 मैक नंबर पे। और ठीक है, so guys, that was all. I hope you liked the video. If you like it, do like it, share it, and subscribe our channel SSP Success. Thank you guys. Bye bye. Take care.